एंड वेलकम टू माय चैनल। सो आज संडे राइड है तो मैं निकल रहा हूँ संडे राइड के लिए एंड मैं रेडी हो गया हूँ और बैग मैंने पैक कर लिया, उसमें कैमरा और सारे इक्विपमेंट्स अलग से रख लिए हैं। तो मीटअप है अभी। सो गाइस मैं निकल चुका हूँ संडे राइड के लिए और मैंने पेट्रोल भी फिलअप करा लिया है और मैसेज आया था मेरे को जिस जगह पर मिलने को, तो अपने को मिलने मीटअप पे सारे बाइक्स वहीं आएंगे, सारे राइडर्स वहीं आएंगे। 56 अपन जा रहे हैं, यहाँ से बस थोड़ी दूर है। अभी 6:10 हो रहा है अप्रॉक्स, ऐसा ही टाइम कुछ हो रहा है। एंड सो चलते हैं 56 की तरफ। सो गाइस जैसा कि आप सब देख सकते हो, सारे बाइक्स इकट्ठे हो गए हैं और सब और पेट्रोल पंप पे पेट्रोल फ्यूलिंग करा रहे हैं। एंड अपन निकलने वाले हैं। धार की राइड है, यहाँ से लगभग कुछ 70 किलोमीटर्स है। उसके बाद अपन बस निकल ही रहे हैं। 5 to 10 मिनट्स में। गुटखा के सूसू खिला रहे हो आप? वाले भैया मजा लाते थे। जैसा कि आप सब देख रहे हो, अपन फ्यूलिंग हो गई है सारे बाइक्स की, लगभग सारी बाइक्स आके इधर लग चुकी हैं और अपन निकलने वाले हैं। मेरी बाइक वो है, ये इनकी बाइक, ये फिर ग्रीन वाली किसकी है? ये पीछे जा रहे हैं ना, उनकी है। अंकल आपकी है क्या? ये तो बोल रही है आपकी है। बस अब सब धीरे धीरे निकल रहे हैं, अपन भी चलते हैं, निकलते हैं। लगभग अभी सारी बाइकें निकल रही हैं। तो लेट्स गो। भैया बड़े आराम से चलाते हुए। अपन भी चलते हैं आगे। तो अभी अपन एक चौराहा क्रॉस कर चुके हैं लगभग। अभी अपन थोड़े से दूर आए हैं पेट्रोल पंप के बाद। इसका क्या नाम है? पापड़ चौराहा इसका नाम है। तो इधर क्रॉस करते हुए और ये हमारे सारे सुपर बाइक वाले रेस करते हुए ये गाड़ी आगे। दुकाटी है, जैसा कि आप सब देख सकते हो। हमारे बीच दुकाटी महोत्सव भी है, बड़ी प्यारी लग रही है ये। बूम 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 एक पटाखे। ये हमारी निंजा Z900 बहुत प्यारी साउंड है। हाँ अरे यार स्क्रैच मार दी किसने? तो भैया के बाइक पे स्क्रैच लग गई, किसी ने कट मारने के चक्कर में स्क्रैच मार दिया। ये अपना सुपर कॉरिडोर स्टार्ट होने वाला है, जहाँ पे मेरे अपने ड्रैग रेसेस के वीडियोस देखे होंगे इंदौर में। तो ये यहाँ तक की बाइकें आगे बढ़े। ये देखो वन आउट है। बस साउंड सुनते रहो यार, बहुत प्यारी साउंड है सारे बाइकों की।
दूसरी निंजा Z900 है, उसमें एक SC प्रोजेक्ट के एग्जॉस्ट लगे हुए हैं और इसमें एक्रापोरी के एग्जॉस्ट लगे हुए हैं। तो दोनों ये बहुत प्यारे साउंड कर रहे हैं। तो यहाँ पर लगी स्क्रैच और ये पूरे टूट गए हैं गैस। मारे किसने थे? अरे दूध वाला था यार, पता नहीं। दूध वाले ने। अपन लगभग 45 किलोमीटर आ गए हैं इंदौर से बाहर की तरफ। और जैसा कि आप सब देख रहे हो हाईवे का अलग ही सीन है। और टोल ऐसा लग रहा है थोड़ी सी सुबह हुई है। और ये हमारे ट्रक और यहाँ अभी सारे बाइक्स वाले रुके हुए हैं बहुत देर से। तो गाइस अपन काफ़ी आगे आ गए हैं 50 किलोमीटर्स। और जैसा कि आप सब देख रहे हो कि सारी बाइक्स लगी हुई हैं और फ़ोटोशूट चल रहा है। सारे लोग फ़ोटोशूट कर रहे हैं एंड ये सारी बाइक्स। बस अपन थोड़ी और कुछ लोग चाय पीने के लिए रुके हैं और अपन अभी एक टोल पे रुके हुए हैं। ये देखो ये सारे लोग फ़ोटोशूट। बस अपन थोड़ी देर से निकलेंगे 5 to 10 मिनट्स में और कुछ बाइक्स दिखाता हूँ मैं आपको। फोटोशूट हो चुका है और यहाँ पे अभी डिसाइड हो रहा था, कुछ लोग राइड्स में आगे थे, कुछ लोग पीछे से। अभी डिसाइड हो रहा था कि सब एक ही स्पीड में चलेंगे 110 to 120। तो अभी सब निकलने वाले हैं, बस थोड़ी देर में पहुँचने वाले हैं धार की तरफ। चलते हैं। अपन लगभग पहुंच चुके हैं और बस यहाँ से जहाँ अपने को जाना है 5 किलोमीटर से लेफ्ट है, बस बचे हुए हैं एंड थोड़े से और हैं। मुझे उतने मालूम नहीं कंफर्म, लेकिन मैं कुछ पता हूँ। यस। तो कितने किलोमीटर बाकी हैं? 5-1 किलो। नाम क्या है? विशाल सिंह। अरे ऐसे क्यों पूछ रहे हो? आपका नाम नहीं पूछ रहा हूँ। ग्रुप तरफ गंगा महादेव। गंगा महादेव। मेरे को सर्दी इसलिए बुला नहीं जा रहा। सर्दी हो रही है मेरे को। 5 किलोमीटर बचे हैं गंगा महादेव को। वी आर अबाउट टू रीच देयर एंड विल हैव फन। और इनका मूड ऑफ है क्योंकि इनके बाइक में स्ट्रेच आ गई है। दिल टूट गया इनके। अरे आज दिल के सारे अरबा टूट गए। तो जहाँ अपन जा रहे हो वाटरफॉल है, वहाँ पे जाएंगे वहाँ पे और थोड़े बहुत टाइम लैप्स और वीडियो शूट करेंगे सीन के। और अभी थोड़ी देर पहले बहुत अच्छी से हमने राइड की और एक तरह की रेस ही लगा रहे थे सब।
और ये सारे इकट्ठे हो रहे हैं, कुछ पीछे थे तो वो भी सबका वेट हो रहा है। और इधर ये मेरी और इधर सब लगे, तो चलते हैं आगे फिर उसको सो गाइस फाइनली अपन पहुंच गए जिस वाटरफॉल पे अपने को आना था। ये सब जैसे कि देखो सारे बाइक्स खड़ी हैं और ये सीन बैकग्राउंड के, और ये भैया के बियर्ड मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। नाम आपके? गब्बर जाट। बाइक कौन सी आपकी? हार्ले। हाँ, जिसकी मैंने ब्लॉग में तारीफ की खूब। साउंड बहुत प्यारी कर रही थी इसीलिए तारीफ की बहुत सारी। अरे DSLR किसका है? तो अभी यहाँ पे वो ढेर सारी मस्ती हुई, सारे लोगों ने बहुत सारी मस्ती की है और फ़ोटो शूट हुआ उस पे चढ़ के। इस पे सारे लोगों ने बैठ के फ़ोटो शूट किया और मैं थोड़े कम से क्लिक कराए और उधर भी थोड़ी मस्ती चल रही है अभी भी। तो फिर थोड़ा टाइम स्पेंड करेंगे। चलो यहाँ के आपको थोड़े से क्लिप्स दिखाते हैं करके। तो हम लोग सीढ़ियाँ उतर के हम लोग अभी नीचे पहुँच गए। तो नीचे का व्यू कुछ ऐसा है, ये जैसे कि आप देख रहे हो, और ये रहा वाटरफॉल। We still wake up and go to sleep. Everyone's seen death in their dreams, but we still wake up from our sleep. तो गाइस ये मधुमक्खी के छाते लगे हुए हैं, ये उस पर पत्थर मारने की बात कर रहे हैं। देखो वो देखो गाँव वाले कहाँ हैं? चलो सेफ्टी के गाँव वाले, ये देखो सेफ्टी के साथ भी पत्थर मारने वाले हैं उस मधुमक्खी के छत्ते पे। देखते क्या होता है। सो नीचे का व्यू तो आप लोगों ने देख लिया। तो अब मैं ऊपर आ गया और सारे लोग भी लगभग ऊपर आ ही गए हैं। तो अब यहाँ से निकलने का हो रहा है। तो निकलते हैं। बताओ कितना खाया? कितना खाया? क्या क्या खाया? बहुत खाया, अभी गैस बनी पड़ी है, अभी निकाल देंगे। आपने भी कितना खाया? मैंने ज़्यादा नहीं खाया। सो फ्रेंड्स अब वीडियो का एंड करते हैं। तो अगर आप सबको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना मत भूलना और सब्सक्राइब ज़रूर करना। और सब्सक्राइब को बगल वाले घंटे को ज़रूर बजाना। तो फर्स्ट ब्लॉग था, अगर अच्छा बना हो तो ज़रूर लाइक करना। एंड तो बाय एंड सी यू नेक्स्ट वीडियो।